वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज का फर्स्ट डे बर्ड्स व्लॉग डॉट ये डायमंड डाव है और ये 2 साल के है। इन्होंने अभी तक 4 बार एग्स ले किए हैं और एक टाइम में 2 अंडे देते हैं। मार्केट में इनका प्राइस 1200 रुपये से 1600 रुपये के बीच मिल जाता है। और इनको ब्रीड करना बहुत हाई इजी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।